क्या आप जानते हैं कुत्ते चलती मोटरसाइकिल या कार के पीछे क्यों दौड़ते हैं? आपको ये लगता होगा कि कुत्ते या तो आपसे खफा हैं या आपको काटने के लिए गाड़ी के पीछे दौड़ते हैं, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है। इसकी असल वजह आपको बताते हैं। कुत्ता जब कहीं खड़ा होता है, पास से चलती मोटरसाइकिल या कार गुज़रे तो उसके पीछे दौड़ना शुरू कर देते हैं। उसकी असल वजह ये है कि जब गाड़ी गुज़रती है कुत्ते के पास से, तो गाड़ी के मोटरसाइकिल या कार के इंजन की आवाज़, थरथराहट या वाइब्रेशन से कुत्ते के दिमाग में चेज़ रिफ्लेक्टर ऑन हो जाता है, जिसकी वजह से वो कार और मोटरसाइकिल के पीछे दौड़ना शुरू कर देता है। यूँ ही आप कार या मोटरसाइकिल रोकेंगे तो कुत्ता रुक जाएगा, उसके दिमाग में चेज़ रिफ्लेक्टर डीएक्टिव हो जाएगा और वो खड़ा हो जाएगा। और जब दोबारा आप मोटरसाइकिल या कार को स्टार्ट करके चलने की कोशिश करेंगे, उसकी इंजन की आवाज़ या वाइब्रेशन से कुत्ता फिर आपके पीछे दौड़ेगा और वहाँ तक दौड़ेगा जहाँ तक उसका इलाका या एरिया होगा। कुत्ते के दिमाग में चेज़ रिफ्लेक्ट ऑन होने की वजह से वो कार और मोटरसाइकिल के पीछे दौड़ता है। कीमती राय के लिए कमेंट्स कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।